इसे कॉर्नर की तरफ लेके जाना है, आँखों के एंगल में। आँखों को प्रेशर नहीं देना है, नाक के और ये जो आइज़ का जो यहाँ पे डक्ट है उसको थोड़ा प्रेशर करके उंगली को 4-5 बार ऐसे घुमा के इसे नाक का एंगल से नीचे उतरना है। जो यहाँ पे ब्लॉकेज होगा तो वो धीरे धीरे ड्रेनेज हो जाएगा और आँखों को भी थोड़ा सा रिलीफ मिलेगा। दिन में 3 से 4 बार थोड़ा सा हॉट वाटर को ठंडा करके उसके बाद कॉटन को लेके आइस के यहाँ से यहाँ तक, यहाँ से यहाँ कभी नहीं, यहाँ से यहाँ तक आँखों को साफ करते रहना होगा। तो आँखों में जो ये जो जमता है ना ड्रेनेज के लिए, तो जो वाटरी होता है आइज़ और जो छोटा मतलब स्टिकी सा आँखों में लगा रहता है वो निकाल देना चाहिए। तो आँखों में इन्फेक्शन नहीं होगा। आँखें थोड़ा सा स्वेलन हो रहा है, लेकिन हाथ आप अच्छे से धो के उसके बाद ये मसाज करते रहिए। दिन में 3 से 4 बार करते रहिए। ऐसे 4-5 बार हाथ घुमा के नाक के एंगल तक इसे निकाल दीजिए। और आँख अगर ज़्यादा स्वेलन है और आँख से मतलब कुछ पस टाइप का निकल रहा है तो इमीडिएटली डॉक्टर के पास जाइए। थैंक यू।